मिस्टर महात्मा जी, आपका कॉल बज रहा है। पिक अप द कॉल। आपका कॉल मिस हो जाएगा। महात्मा जी, आप प्लीज 1 मिनट समय निकालिए, आप बात कर लीजिए। जल्दी ही बात करिए महात्मा जी, आपका बहुत देर से कॉल बज रहा है। आपका गर्लफ्रेंड बहुत देर से आपको कॉल कर रहे हैं महात्मा जी, आप 1 मिनट समय निकालिए, आप गर्लफ्रेंड से बात करिए। जहाँ पे है महात्मा जी, आप जाकर कॉल को रिसीव कर लिए। बहुत देर से आपको कॉल बज रहा है। माधव जी, आपका गर्लफ्रेंड बहुत देर से आपको कॉल कर रहे हैं, प्लीज़ आप जाकर कॉल को रिसीव कर लीजिए। क्यों नहीं रिसीव कर रहे हैं माधव?